आउ टीटीआई जहाँ फल आम काटिले जदि आम भितर जीव मेरे दिल की घंटी बजाए तेरी चाल हाय हाय इतना सुकून। हेलो हाय नमस्कार जय जगन्नाथ केमी अच्छे समस्ते भल अच्छे पुणी थे स्वागत करुँ आलोक नुआ एक भिडियो को तो जो भिडियो कि आम आज भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन जी ना कौन तो से 50 टकर गोटे टपिक रखा कि 50 टाँग किए प्रथम चेंज दे पार्टी आमको ना कौन कहूँ तो से आम भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन जा स्पेशली रेलवे स्टेशन जा भिडियो बनवा तो केमती कौन लोक मान रिएक्शन टे देखा चल ठीक अच्छे चलो रेलवे स्टेशन देखा भुवनेश्वर स्टेशन एक्चुअली मुझे आज पहुँच जाइए तो देखिए भुवनेश्वर स्टेशन भाई खोजु न 50 टंकी चेंज अच्छी कि माग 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 यहाँ हूँ भुवनेश्वर स्टेशन देखिए आप समस्त मैंने देख भुवनेश्वर लिखा हुआ है तो भुवनेश्वर स्टेशन रे 50 टंकी चेंज भारी कष्ट मिल जाऊँ माने बहुत लोक 50 टंकी ऊपर देखा तार आम बिंबल जाऊँगी बिंबल को पचार चलो ठीक अच्छे मैडम पचा कह मागे चलो नेक्स्ट देखिए टीटीआई अच्छे टीटीआई स्टार्ट कर माने बहुत किसी बहुत स्ट्रगल विमल कौन कहूँ विमल तोर कौन मतामत कह तोर कौन मतामत कौन 50 टंका स्टेशन जो मिलूनी आम कौन कर बहुत असुविधा बर्तमान मैंने आम टिकेट काटी पारूनी जदि काटुचु अच्छा अच्छा एडी भाई पाखु भाई 50 भाई 50 टका चेंज अच्छी ओ नो पुणी फेल होगा फेल मारीगला 50 टका चेंज पाए माने विमल ये बहुत ट्राए कला 50 टंकी चेंज करने तो 50 टंकी चेंज होनी भुवनेश्वर मार्केट में 50 टंकी आउ चलुनी मुझे भावुँ जहाँ तो आउ केते जन पचार पचार आउ केते जन नकरे बाबा कहीं कहीं क्या पाखे चेंज ही नहीं केवल 500,000 2,000 सब आने स्टेशन में 50 टका भी चेंज अरे बहुत दुखर भाई तुम चेंज हो 50 चेंज नहीं भारी कष्ट तापरे कौन आउ केते आउ केते 50 टंकी मिलवा बहुत कष्ट हो जाऊँ भुवनेश्वर स्टेशन रे आम तो विमल बहुत ट्राए कला 50 टंकी चेंज करने हेल्ले हो पार ना चेंज तो देखा आउ केते जन को कह 50 टंकी चेंज करने देखा तो चलो टोटाल नहीं विमल पूरा फेल पुणी पूरा फेल जहाँ भाई गोटे आडभाइस देले कि दुकान को जावाई हेल्ले दुकान रे प्रथम कहते कि किण कि नि तो से तो किसी आम तो अलरेडी सब किसी किणी देचे तो से विमल आउ केते लोक पाखक जाऊँगी 50 टंकी चेंज करने देखिए चलो आई भीतर को पड़ा
ଯାହାକି ଆମେ ଟିଟିଆଇ ଧରିଲେ ଆମେ ଟିଟିଆଇ ସାର୍ ଆଉ 50 ଟଙ୍କା ଆମେ ଚେଞ୍ଜ ମିଳିଲାନି ଆମେ କେମିତି ଟିକେଟ୍ କରିବୁ। ଆଚ୍ଛା ଚାଲ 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 ଆଉ କେତେ ଜଣ ଅଛନ୍ତି ଚାଲ ଯିବା ଦେଖିବା ଟିକେ। ତ ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ମାନେ ବହୁତ ଷ୍ଟ୍ରଗଲର କଥା ଯେମିତି 50 ଟଙ୍କା ଚେଞ୍ଜ ହେଇପାରିବ ନାହିଁ। ଟୋଟାଲ ନାଇଁ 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 ତ ହେଇପାରିଲା ନାହିଁ ପୁଣି ପୁଣି 100ରୁ 99% ଫେଲ୍ ହେଇଗଲା। ପୁଣି ଦେଖିବା ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ବି ଦେଖିବା ଆଉ କେତେ ଜଣ ପାଖକୁ ଯିବା 50 ଟଙ୍କା ପାଇଁ ଦେଖିବା କ'ଣ କେମିତି ହେଉଛି। ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଁ ଭାବୁଛି ତ ଭୁବନେଶ୍ୱର ମାର୍କେଟ 500 ଟଙ୍କିଆ ଖେଳ କଲାଣି ତ 50 ଟଙ୍କା କିଛି ଦରକାର। ଫାଇନାଲି ସାରଙ୍କ ପାଖରେ 50 ଟଙ୍କିଟା ମିଳିଗଲା ଚେଞ୍ଜ। ଯାହା ହଉ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗିଲା। ସାରଙ୍କ ପାଖରେ 50 ଟଙ୍କିଟା ମିଳିଗଲା। ବହୁତ ସଂଘର୍ଷ ପରେ 50 ଟଙ୍କିଟା ମିଳିଗଲା। ତ ବହୁତ କଷ୍ଟରେ ସାରଙ୍କ ପାଖରୁ 50 ଟଙ୍କିଟା ଚେଞ୍ଜ ମିଳିଲା। ସାର୍ ଆମେ ବହୁତ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ କଲୁ ଦେଖ ନା ବହୁତ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ କଲୁ 50 ଟଙ୍କିଟା ସାରଙ୍କର ରିଆକ୍ସନ ୟେସ୍ ମିଳିଗଲା 50 ଟଙ୍କା ଚେଞ୍ଜ। ଚାଲ ଠିକ୍ ଅଛି ଫାଇନାଲି ଆମେ 50 ଟଙ୍କା ପାଇଁ ବହୁତ ସଂଘର୍ଷ କଲା ପରେ 50 ଟଙ୍କିଟା ମିଳିଗଲା। ବା ତାପରେ ବି ଟିକେଟ୍ ବି ମିଳିଗଲା। ବିମଳର ମୋର ଟିକେଟ୍ ବି ମିଳିଗଲା। ତ ଆମେ ଚାଲୁ ଷ୍ଟେସନ୍ ଭିତରକୁ ଚାଲୁ। ଷ୍ଟେସନ୍ ଭିତରେ କ'ଣ ହେଉଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଦେଖିଦେବା। ତ ଆମେ ପହଞ୍ଚିଲୁ ଷ୍ଟେସନ୍ ଭିତରେ। ଟିକେଟ୍ ମିଳିଗଲା ନା ବିମଳ? ଟିକେଟ୍ ମିଳିଗଲା ଚାଲ। ତ ଫାଇନାଲ ଟିକେଟଟା ତ ମିଳିଗଲା। ତ ଆମେ ଏବେ ଷ୍ଟେସନ୍ ଭିତରେ ହିଁ ଅଛେ। ତ ଦେଖା ତ ଯାଉନି କ'ଣ କରାଯିବ। ବାସ୍ ୱାଓ ତ ଆମେ ଚାଲୁ ଏବେ 1 ନମ୍ବର ପ୍ଲାଟଫର୍ମକୁ। 1 ନମ୍ବର ପ୍ଲାଟଫର୍ମରେ କ'ଣ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଘଟଣା ଘଟିବ ଚାଲନ୍ତୁ ଯିବା। ବା ଟାଟା।